ऐसा कौन सा जानवर है जो जन्म से अंधा होता है? उत्तर, खरगोश। भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी कहाँ स्थित है? उत्तर, बैरन द्वीप। दुनिया का सबसे गहरा महासागर कौन सा है? उत्तर, प्रशांत महासागर। किस देश में एक भी नदी नहीं है? उत्तर, सऊदी अरब। भारत का सबसे ऊंचा दरवाजा कौन सा है? उत्तर, बुलंद दरवाजा। ऐसा कौन सा पक्षी है जो अपने पैरों से स्वाद पहचानता है? उत्तर, तितली। दुनिया की सबसे बड़ी खारे पानी की झील कौन सी है? उत्तर, कैस्पियन सागर। किस ग्रह को लाल ग्रह कहा जाता है? उत्तर, मंगल ग्रह। भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? उत्तर, जिम कॉर्बेट। ऐसा कौन सा जीव है जो 3 साल तक सो सकता है? उत्तर, घोंघा।